तो व्हाट्सअप गाइस, राहुल हियर। आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं और एक नया प्रोडक्ट। ये प्रोडक्ट अमेज़ोन से आए हैं, आप देख सकते हैं अमेज़ोन प्राइम। और इसका कुछ लिखा हुआ है, इसका सेलर है क्यूब ले लो से आया है। और यहाँ बॉक्स में कुछ है, स्कैन माय फेस स्टोरी बॉक्सेस। इसको स्कैन करना है और जब हमको आता है एक स्टोरी। चलिए अनबॉक्स करते हैं। Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. सो गाइस, अमेज़ोन का पैकेजिंग इज़ वेरी वेल और आई एम सेटिस्फाइड विद दिस पैकेजिंग। फ्लिपकार्ट का पैकेजिंग से कंपेयर करें तो इसका पैकेजिंग बहुत ही अच्छा है। अनबॉक्स करते हैं इसको। या फ्रॉम दिस साइड एंड गाइस, ये बॉक्स हो गया ओपन और हम देख सकते हैं कुछ एयर के पैकेट से देखो। और यहाँ इसका है बिल यहाँ इसका बिल देखे तो पूरा मुझको पड़ा 380 रुपीज़। इसका ओरिजिनल प्राइस है 330 रुपीज़ और 40 रुपीज़ शिपिंग चार्जेस और 30 रुपीज़ इसका गिफ्ट पैकेजिंग के लिए। ये है अमेज़ॉन का गिफ्ट पैकेजिंग। हम यहाँ देख सकते हैं, यहाँ लिखा हुआ है हैप्पी बर्थडे राहुल, मैनी मोर हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे। कल मेरा बर्थडे था इसलिए मैं ऑर्डर किया था और इसका डिलीवरी टाइम था 2 to 3 days। वेरी फास्ट डिलीवरी बाय अमेज़ॉन। चलो इसको ओपन करते हैं। या एंड या रिब्बर आया हुआ है और ओपन करते हैं। या ओपन कर रहे हैं। गाइस, ये है हमारा मोयू वफांग जोशी MF3RS। मेरे पास ऑलरेडी कुछ क्यूब्स है। ये है मेरा पुराना वाला क्यूब और ये है मास्टर मॉर्फिक्स और मेरे पास और कुछ क्यूब्स है और इसके साथ हम इसको कंपेयर करने वाले हैं। इसको बॉक्स देख सकते हैं, MF3RS फ्रॉम cubelelo.com और कुछ नए बॉक्स है। चलिए इसको ओपन करते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं इसको क्यूब। या दिस इज़ द ओपनिंग। थैंक यू बाय क्यूब ले लो, हैप्पी क्यूबिंग। और यहाँ एक पैम्पलेट आता है मोयू से, अबाउट सम एल्गोरिथम्स है
और ये है हमारा क्यूब। यस गैस, वाओ, आई डिडंट एक्सपेक्ट दिस। ये है मेरा पुराना क्यूब और ये है क्यूब। यस, कलर्स देख सकते हैं, इसका थोड़ा ब्राइट है और इसका थोड़ा सा डल है। यहाँ है मोयू का लोगो, ब्रांडिंग। सो इसको कॉर्नर कटिंग देखते हैं तो या ज़्यादा कुछ नहीं है कॉर्नर कटिंग। और इसका स्पीड, वाओ। इसका अंदर देखे तो देखते हैं, इसमें ल्यूब कुछ नहीं है। और इसको ओपन कर दो, यह है इसका अंदर। इस ट्रक होता था और ये you can buy this cube under 400 rupees. This is very good cube. बजट के हिसाब से बहुत अच्छा क्यूब है अमेज़ॉन। या कॉर्नर कटिंग है, प्रॉब्लम है थोड़ा। इसका यूज़ करता हूँ, यूज़ करने के बाद कैसा है कॉर्नर कटिंग। थोड़ा लूज़ करने के बाद इसका कॉर्नर कटिंग थोड़ा सा बढ़ गया है, 45 डिग्रीज आ रहा है। और इसका स्पीड भी देख सकते हैं, सो स्मूथ, बटर स्मूथ हो गया है। अब इसका पीसेस रिमूव करते हैं तो ध्यान से करना। ये है इसका अंदर नट्स का पार्ट। देखता हूँ पीस को रिमूव करने के लिए। हाँ गाइस, पीस तो आ गए बाहर। थोड़ा ग्रिप के जैसा कुछ है। और यह है एज पीस, ये है सेंटर पीस। एज के प्लास्टिक का कुछ सब्सटेंस है और यहाँ भी कुछ सब्सटेंस है। यहाँ अंदर हम देख सकते हैं, या सो बजट के हिसाब से this cube is very good, and speed is also very good, you can see here. The corner cutting after losing, थोड़ा लूज़ करने के बाद कॉर्नर कटिंग भी इम्प्रूव हो जाता है। तो गाइस, मैं आपको रिकमेंड करता हूँ ये क्यूब को ले। दिस इज़ अ वेरी नाइस क्यूब अंडर द बजट। सो गाइस, दिस इज़ द बेस्ट क्यूब अंडर द बजट। और आपका बजट अंडर द 500 है तो आप इसको आग बंद करके ले सकते हैं। आई रिकमेंड दिस टू बिगनर्स एंड इंटरमीडिएट्स। बहुत ही फास्ट क्यूब है। आफ्टर सम लूजनिंग, तो थोड़ा लूज़ करने के बाद इसका कॉर्नर कटिंग बहुत ही बढ़ जाता है। और स्पीड भी देख सकते हैं, बहुत ही बढ़ जाता है। सो दिस इज़ अ वेरी बेस्ट क्यूब, एंड द पैकेजिंग ऑफ द Amazon एंड द डिलीवरी टाइम ऑफ द Amazon इज़ ऑल्सो वेरी गुड। सो थम्स अप फॉर द क्यूब ले लो। आपको कुछ भी डाउट्स है तो हमको कमेंट कर सकते हैं, मैं हूँ आपका रिप्लाई करने के लिए। और ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को। ऐसा ही सपोर्ट करते रहिए। एंड वेरी स्पेशल थैंक्स टू द आसिफ, उमर, मधु एंड इरफान फॉर सपोर्टिंग। मैं आसिफ और उमर का चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, प्लीज़ उसको भी सपोर्ट करिए। एंड बाय बाय, कीप वॉचिंग एंड लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय।